मनपा अधिकारी कोर्ट का डर दिखाकर गरीब दलितों का घर बारिश और कोरोना संकट के समय तोड़ रही है। इसका हमारे माननीय सांसद श्री गोपाल शेट्टी जी ने इसका विरोध किया। हम अभी इस वक्त बोरीवली फुले नगर झोपड़पट्टी के पास खड़े हैं। ये झोपड़पट्टी 1980 का है। इनको पर्याय जगह न देते हुए कोर्ट का ऑर्डर कोविड के समय और खास करके बरसात के दिनों में कोई डिमोलिशन होता नहीं है। ऐसा होते हुए भी यहाँ के डिप्टी म्यूनसिपल कमिश्नर, यहाँ के असिस्टेंट म्यूनसिपल कमिश्नर आज यहाँ पर इतना बड़ा पुलिस फोर्स लेकर यानी सरकार के और कोर्ट के और खास करके कोरोना कोविड के नियम को की धज्जियां उड़ाकर हजारों लोगों को एक साथ में आने का इन्होंने मौका दिया। हमारे विधायक सुनील राणे ने असिस्टेंट म्यूनसिपल कमिश्नर के साथ में बात करने के बावजूद भी उन्होंने कहा कि हम अभी कार्रवाई नहीं करेंगे। उसके बावजूद भी उन्होंने यहाँ पर कार्रवाई करने का प्रयास किया। ये सरासर टोटली गलत है। बोरीवली में मैं आपके टीवी के माध्यम से कहना चाहता हूँ, मैं ये झोपड़पट्टी निकलना चाहिए इसके लिए प्रयास कर रहा हूँ। खाली एसआरए के कमरे पड़े हैं, उसमें घर ना देते हुए लोगों को हैरान करना, परेशान करना, लोगों को डराना, एक हैवोक पैनिक निर्माण करना कोरोना से भी भारी ये इस प्रकार का काम यहाँ के बोरीवली के वार्ड का ऑफिसर लोग करते हैं। इकबाल चहल से कमिश्नर साहब से मेरा निवेदन है, ताबड़तोब यहाँ के असिस्टेंट म्यूनसिपल कमिश्नर को आपने यहाँ से बर्खास्त करना चाहिए, नहीं तो भारतीय जनता पार्टी तीव्र आंदोलन करेगी। हम चाहते नहीं है एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर लोड आए, पुलिस प्रशासन के ऊपर लोड आए, लेकिन अगर आप लोग इस प्रकार का मौका देंगे तो फिर भारतीय जनता पार्टी चुप नहीं रहेगी। लोकशाही का हर कीमत पर हम उसका संरक्षण करके लोगों को न्याय देने का प्रयास करेंगे। मैं चाहता हूं कि सारे फुटपाथ के जहां से झोपड़े निकले जल्दी से जल्दी, लेकिन इनको घर देकर ये सब लोगों को यहां से स्थलांतरित करें। बारिश के दिनों में करेंगे तो भी मुझे कोई हर्ज नहीं है, बारिश के दिन में भी आप करिए, लेकिन लोगों को